महाल मांडा अल्प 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 ठीक है देखि बार ये वाला तीन थोड़ा यस बदल सा जय जगन्नाथ शुभ सकाळ आपण मानक एक नुआ ब्लॉग स्वागत बता देखले ए रास्ताटा आसी आमर पितापल ठू चंदकाज रोड आम ठीक आसलु एंजॉयमेंट जोटा कि रिजॉर्ट गोटे अच्छी हैप्पी मोमेंट्स आज एक्चुअली आम नाइट आसचु चलू तो आज पूरा फुल एंजॉय करवा देखते एक्चुअली आम गोटे रूम ये भाई आम 3टा रूम नहीं जेहतु आम एक्सट्रा पिला से गोटे मैट्रेस भी नहीं रूम बहुत भल अच्छे बाथरूम फैसिलिटी देखा केते भल बाथरूम अच्छी गीजर अच्छी एग्जस्ट फैन अच्छी बहुत भल कम्बर्ट अच्छी कबर्ड लगे एबे देखो बनफायर स्टार्ट हो गला समस्ते रेडी काठ बहुत भल भाव जलुची शीत पाग आनिया घर दूर रे बहुत भल लगुच विथ फुल टीम आमर आसटा कि विश्वजित आविर्भूता देवदीपा सार सुब्र सार आमर प्रसन्न सुशील मुनिजे हिमांशु पूरा फुल टीम आस देखी पाते समस्त को भद्र व्यक्ति मान को के सुंदर निज इंट्रोडक्शन देखो सार को आहा कि मुख देखी पारे स्टार्ट होनी एमती आउ टे वेट करिए केमती हम कौन से कहले जहर जगदेव देखी पारे जगटा केते सुंदर लगुच पूरा शांत परिवेश आपण आसतु विथ फैमिली आप आसपारे बहुत सेफ अच्छे पूरा फैमिली आसवे एंजॉय करेंगे बहुत भल लगे हिमांशु सहित एक्सट्रा काठ देखिए आम देची बहुत सारा देखा देवे रातिर चारिपट लोकेशन केते सुंदर लगुच व्यू केमती ये एक्चुअली रूमटा मोर गछ को लाइटिंग कर बहुत सुंदर भाव सजा देखी पारे साधा गोटे पिला संध्या 6टार खाइनी केवल ये खाइब बोली देखी पारे संध्या 6 गोटे पिला खाइनी भोक सुशील केमती कौन लगुच कह आउ टिके पर ठीक असल रूपड़ा बाहर नहीं कि भिडियो तीजा देखी देखीद नुह बर्तमान आम सब फुड आसिक टेबुल रही जाइए पेपर आ प्लेट सब आम घोड़े देचु से भाई मैंने आमको सर्विस करदे तो आम लेट नाइट खाइबू आउ सब लाइट आम अफ कर देचु कि समय मजा कला गेम स्टार्ट होमर गोटे बहुत भल गेम जोटा सार कहते सुब्रजीत सार गोटे भल गेम हम जी लुजर हम ताप पनिशमेंट अच्छी डे या ट्रुथ चलो एंजॉय करवा आग खाया फास्ट जो मैंने नॉनभेज से मैंने आग चिकेन पकोड़ा एक्सट्रा जोड़ा आम नहीं जाइलु समस्ते डिवाइड कर खाइबे तापर जहाँ कर एक्चुअली गेम स्टार्ट होगा पूर्वर सुब्रजीत सार कहले समस्ते गोटे गोटे भूत स्टोरी कह ओरिजिनल वाला जहाँ जे जो भी शुणी था तो समस्त आम कहवा स्टार्ट कले गोटे गोटे स्टोरी समस्त शुणुचु एक्चुअली ये नाइट रे भूत स्टोरी शुणा गोटे अलग प्रकार मजा डर भी लगुव आ शुणा मजा लगुव तो स्टोरी शुणा
तापरे गेम मध्य देखिबा आपण माने निश्चित भाबरे एन्जॉय करिवे जहा मु आशा करूची वीडियो को लास्ट पर्यंत देखु थांतु बहुत भलो भलो एन्जॉयमेंट मध्य अछि फनी फनी एक्टिविटी अछि आपण देखिबे ए कोन कहू कुआ बर्तमान समय 12टा बाजिया 15 मिनिट अछि कोन कहयो विश्व बंधु ना ना सिगरेट विश्व बंधु नै मोर वीडियो कर सिगरेट से तो मु ये गुडी विश्व बंधु पता शीत समय रे काठै न पारी सिगरेट निया दरकार सुशील राती 12टा बाजिया 15 मिनिट बाकी अछि कोन काठै गरणी मत महल बसुन कोन कॉलेज पिला देखि पारथबे 12टा बाजिया 15 मिनिट पता काठैबा ऊपर ग्लास धरिकी टिके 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 निया निया आबिर टिक कांथे जो टिके बधरलो आबिर अरे टिके धुना अछि पकले हुटिबो हे गला बर्तन टिके टिके हे गला शर्ट रे लालिया देख मतलब ब्लड पी दे छै ना ब्लड ढाई दे टिके फ्लैश ए बर्तन फ्लैश बोला पर मते दे दियो फ्लैश टा पड़ी देखि पारथबो ई बप्पा की को दीपद को राती 12टा रे जो ठंडा ठंडा ए जगह को टिके वेट कर 12टा और नॉन वेज खाए देखि पारथबे ये कोबला ब्राह्मण पिला 12टा बजे 12टा पर आइंस खाइबो आबिर बसु ना नॉन वेज दे ये नॉन वेज ए सब एमरा सब भेज छुई दे नॉन वेज देख दे ये आउट ऑफ रेंज बदन नेटवर्क पाउने आउ प्रसन्न ये पूरा लाल टोटा हो जा मते आउ भाबुजी संढ तड़ी आउ टिके परे मते एमती मोर एमती बस ये पूरा काठे के नहीं पूरा भिडी के अछंती पूरा अंधार दे हॉरर स्टोरी भितरे पूरा भूत घर फीमेल भूत बस बस ऋषि ए ऋषि रो कहबा टिके टिके रुह सब किंतु अपलोड करी देख पारदे बड़ा अनेक अछंती राती 1 बजे पूरा भिडी खाइबे माने पूरा कजळे पातिरा भद्र लखिया हल्का टिके तेड़ा रहउची रतन तेड़ा ये हमर हिमाच खंडवाला टिके हाथ दल को ये देखि पारदे हिमाच खंडवाला स्पेशल पिला स्पेशल अभ्यास मुख्य आकर्षण आज रो ए सुन ये मुख्य आकर्षण आज रो हैला हां फेवरेट समस्त करो ये आउट ऑफ रेंज ये बताने गेम रे हारि जाई छै हिमाचल खंडवाला बताने ये चिल्ली सॉस खाइबो राती कते मिक्स विथ सूप ओके राती 12:30 रे निमुड़ा मुह तार टिके आउटे मुह देखि पारिबो नेक्स्ट राउंड स्टार्ट गेम ये गेम हार जी विश्वनाथ आबिर मेरे को भी क्लियर होना है ये बता देख उड़ी उठेवा एसएनटी बात नहीं करना है एसएनटी से कोई वर्ड शुरू और एक वर्ड दो बार रिपीट नहीं होना चाहिए ओके एसएनटी से नहीं होना उठाओ भूल उठाओ चटनी चाड़ो चटनी एक राउंड में एक वर्ड रिपीट नहीं होना चाहिए नहीं ए चामच रे सॉरी जीव देखि बार दे दुखी आत्मा चाटी पार दंदी टेस्ट बढ़िया लगे गलती कर लिए थोड़ा चाट लेते पकड़े चाट लेते क्या होता है चम्मच एक चम्मच नहीं सब करे जो हमारे लिए हो आज हम लेके आ रहे हैं चटनी चाट ले सांबर उंगली सांबर अच्छा ठीक है ये भर देवती पारे भूलू देखि पारथबे कौन 1 स्पून क्या अरे ठीक है मजा पकड़ नहीं तुम नहीं अब साइड वाला रूल भैया देखि पारथबे 1 स्पून ये झूठ आबिर झूठ कर जे कि चटनी हाफ दै छे उसमें मजा मिलता ना ये चटनी खाई देखि पारथबे की मजा आबिर चीट कर फूल देना प्रसन्न ये आबिर फूल देना दी भूल कर ऋषि ये गलत देख पारथबे आउ थरा हमर विषय हारि जाई माँ जब क्षीर खुआई दिए बर्तमान मिक्स चटनी विषय सुशील बर्तमान खुआई देव नहीं चार बोतल वोडका गोटे बोतल मां जेमिति लहुनी खुआई दियंती एबे खुआई दिले सुशील केमिति लागिला ई लहुनी खाइगी किछि लागिलानी देखि पारदबे ए जो कदर्य मुख जणे खाइला परे कदर्य मुख पनिशमेंट रुको 1 सेकंड ए हिमाच खंडवाला जस्ट लुक नहीं वाह
देवदीपा अरे बंद करो ना गेम खेलना है ए दोरना भाई समझ मुंह पे किनी पूरा दे फोनटा मदन हमर प्रश्न हारे जे सार निज स्व स्तरे दुग्ध पान करला वाला कराइबे ये हबनी भाई कोल्ड ड्रिंक्स ता ऊपर पी दबो तमे सब जनी प्रसन्न केमती कोन फीलिंग्स को टिके किसी कैंडल खुली मो बोले बा छुआ बेले न खाइ सपोर्ट करले खाइबो लाइट स्टार्ट बर्तमान आमे खइया जाउछु ए देव देखन ए चरम को ए टोटल एते नहीं मु टोटल टिके दे टिके टिके सुजा टिके धर बस देखंतु आपण माने केमिति हम खइ दबा बाकी केमिति लहुणी खुआउचंती खा बरा डियास पानी बर्तन एबे दियंतु पानी बर्तन दिया जाऊ एग्जैक्ट सीनियर जे कि ताको छुआ खोलंदी स्नेह सदा सहकारे दधी लबणी खोला भलिया देखि दियो पनिशमेंट खाओ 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 वाह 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 मजा आ गया भाई लोग ये चीट करथिले आउ तेरे खुआइबे पूरा पूरा चम्मच पूरा चम्मच भाई आखना को हां ये पूरा चीटिंग करन फिर भी कोन करे देखन दे भद्र व्यक्ति को पूरा सेटिंग चैंपियन हमर 3 थर होइसाणी निज मुहर नेबे खुद से ले देखि पारथबे आग मुह केमिति मेरे को बुरा लग रहा है माकड़ पछई गाणी देखि पारथबे किछि नाही मो हाथ रे कोल्ड ड्रिंक्स अछि कोल्ड ड्रिंक्स सहित नेबाडा भूल करछंती प्रसन्न आमे तो नेलु छेणी ता पर देखि पारथबे वर्तमान ये आको चोर भलिया मुह चोर भलिया मुह भाई क्या है ये पानी पिया के दिया जाउनी ये की हंत संत हिमांशु खुणाळो केमति लागुचे को वाहियात यार फर्स्ट टाइम भाई पड़ी जे सेकंड टाइम अरे एई धरती आबिर खाइबो ओ पाके भीतर गई थी आबिर खाइबो फुल फुल ए हवनी हवनी ए हवनी ना आबिर आबिर नो चीट आबिर नो चीट सब लोग खाओ तुमको खाना पड़ेगा लड़ हवा पड़ी जो नो चीट नो चीट नो चीट आबे देखन तो ये कम चीट करे चेष्टा करे पिया हां औषध खाइला वाला खाइए देखि मुंह आबे देखा मुंह देखा दे मुंह देखा ए हे देखि पारथबे ई बोपा मा ए नहीं टोटली नुआ टोटली कोन देख मोटा देख आबिर देख मोटा भल लागुनी देवदीपा अरे देखि पारथबे बताने टाइम आते ऑलरेडी 12:30 ऊपर कोर्स कर रहे मेरा टाइम बहुत एंजॉय चली वन फायर आपण माने आसंतु होम हैप्पी मोमेंट्स ये एक्चुअली रिजल्ट आपण माने आसंतु एंजॉय भी मध्य करिवे बहुत भलो अछि आपण आसीबे एंजॉय करिवे हम भी मध्य बहुत एंजॉय करी वन फायर से देख पारथे वन फायर पूरा टीम आपण एंजॉय करंतु ये वाला 3 थर आछंदे आबिर ना फुल मोर गोटे उठ पडुची आ गोटे पडिया काटे ना गोटे साइड आबिर रे कर देबे 3 थर कंप्लीट देखो ये चोरी करछन देखो पूरा चोरी रे फुल देवा था ए पूरा पे दियो ना सब और पड़ता आप तो ए बिल्कुल देखो पूरा मिछ आउ नहीं मिछ आउ थरे आउ टिके मिछ ना ए नहीं चलो उसको पसंद का स्पेशल टाइम दो यार तुम्हारा सेल्फी से तुम कौन कहना फिनिश बोलो फिनिश फिंगर हां ठीक है बोल गेम घुमा लीवर मैं वहीं पे लेके आ गया बोल गेम घुमा लीवर चलो बहुत अच्छा लीवर से घूम सकता है बहुत अच्छा घूम सकता है ना रे देख लो वही होता है सार हमारे बर्तन आ जाए देखो तो बर्तन फुल यस बर्तन सारे देखी पारथबे छी मोशन सर उसमें क्या छो तरह पीची मुद्दी है क्या इसमें सारे बाहर जाइछन्ते प्रसन्न
ପ୍ରସନ୍ନ ଟିକେ ଗୋଟେ କାନ୍ଥେଇ ଯିବ ସାର୍ ହାଜନ୍ତି କେମିତି ଲାଗୁଛି ପ୍ରସନ୍ନ ଟିକେ କୁହ ମତେ ଭଲ ଲାଗୁନି ସାର୍ ଏଠି ଜିତିକି ଯାଇଥିଲେ ଭଲ ହେଇଥାନ୍ତା ଟିକେ ଏପଟେ ସାର୍ ପାଖକୁ ଆସିକି କୁହ ଟିକେ ଜଣେ ତ ପୁରା ନଟ ଆଉଟ୍ एकदम भाई बना उठी गले एकदम तो भाई अच्छा मुतने के साथ ବର୍ତ୍ତମାନ ରାତି 2ଟାରେ ସାର୍ ବି ହାରିଗଲେ ସମସ୍ତେ ସମସ୍ତେ ଖୁସି କୁଆଡ଼େ ଗଲେ ତମେ ଦିଟା କ'ଣ ଖୁସି ନା ନାହିଁ ବା बहुत हार्ड बना हमें बहुत खुशी सर आप ही आमिर ये बहुत नो विनर ओनली लूजर ରେଡ୍ ସାର୍ ସାର୍ ଟିକେ ବିଶ୍ୱନାଥ ଟିକେ ଏପଟକୁ ଅନେଇବ ଦେଲ ଟିକେ ମହିଳା ଫ୍ଲାସ୍ ଲାଇଟ୍ଟା ଦେଖନ୍ତୁ ବିଶ୍ୱନାଥ ବର୍ତ୍ତମାନ ହରିଣକୁ ଚୋରି କରିବା ପର୍ପଜରେ ହରିଣକୁ ତ ଏଇଠି ନିଆଁରେ ପକେଇବି ପୁରା ଡାଇରେକ୍ଟ ପୋଡ଼ିବି ଖାଇବି ଆଉ ଏ ଯଦିଓ ନକଲି ହରିଣ ଫିର ବି ବିଶ୍ୱନାଥ ଆମର ତାଟେ ମୁଖକୁ ଦେଖେଇବ ବିଶ୍ୱନାଥ ଟିକେ ଆସିବ ଦେଖ ହିମାଂଶୁ ଖଣ୍ଡୁଆଳ ଆଉ ବିଶ୍ୱନାଥ ହିମାଂଶୁ ଖଣ୍ଡୁଆଳ ନାହିଁ ପ୍ରସଞ୍ଜିତ ପ୍ରସନ୍ନ ତମେ ଟିକେ ହିମାଂଶୁ ଖଣ୍ଡୁଆଳ ସହିତ ଟିକେ ସପୋର୍ଟ କରିବ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆମର ହିମାଂଶୁ ଖଣ୍ଡୁଆଳ ବହୁତ ଭଲସେ ନିଜକୁ ଏନ୍ଜୟ କରୁଛନ୍ତି ବହୁତ ଭଲ ଲାଗୁଛି ଆପଣମାନେ ଆସିବେ ମଧ୍ୟ ହୋମ୍ ହାପି ମୋମେଣ୍ଟସ୍ ଯେଉଁଟାକି ପିତାବଲି ପାଖରେ ଅଛି ଯେ ଆପଣମାନେ ଆସିବେ ଏଠି ବନଫାୟାର କରିବେ ସୁଇମିଂ ପୁଲ୍ ଅଛି ଯେଉଁଟାକି ୱିଣ୍ଟର ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ବହୁତ ଭଲ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଇଏ ଘୋଡ଼ା ନାଚ ନାଚିବାରେ ପୁରା ଉତ୍ତକ୍ତ ବୋଧେ ଆଉ ଅଣ୍ଡର କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ନାହାନ୍ତି ବୋଧେ ନିଆଁ ଯେମିତି ଜଳିବ ଇଏ ସେମିତି ଜଳୁଛନ୍ତି ନିଆଁ ଭଳିଆ ଜଳୁଛନ୍ତି ନିଆଁ ବରଂ ନିଆଁ କମିଯିବ ଇଏ କମିବାର ନାହିଁ ଆଗ ହାର୍ଟ ଉତ୍ତକ୍ତ ହେଇକି ଅଛି ପୁରା ହାର୍ଟ ବିଟ୍ ଆଗର 180 ଆଉ ଟିକେ ଆଗର ହାର୍ଟ ଚୋକ୍ ହବାର ଚାନ୍ସେସ୍ ଅଛି ମୁଁ ଭାବୁଛି ବହୁତ ସମସ୍ତେ ଏନ୍ଜୟ କଲେ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗିଲା ବର୍ତ୍ତମାନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଡିନର କରିନୁ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗୁଥିଲା ଜାଗାଟା ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଆସିବେ ଖୋର୍ଦ୍ଧାର ପିତାପଲ ଛକ ପାଖରେ ଯେଉଁଟା ଅଛି ହାପି ମୋମେଣ୍ଟସ୍ ହୋମ୍ସ ଏ ବହୁତ ଭଲ ଜାଗା ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆମେ ନାଇଟ୍ ସୁଟ୍ ମୁଁ କରୁଛି ଏକ୍ଜାକ୍ଟଲି ଆପଣ ଯଦି ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି ମୁଁ ଦିନରେ ଆପଣ ଆଉ ଟିକେ ବେହତର ଦେଖିବାକୁ ଟ୍ରାଏ କରିବି ବହୁତ ଭଲ ହେଇଛି ଆପଣ ଆସିବେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଏଇଟା ହେଉଛି ବନ୍ ଫାୟାର ପାଇଁ ଜାଗାଟା ଚେୟାର ବହୁତ ଜାଗା ଅଛି ଆପଣ ଯାହା ବି ଆସିବେ ଏଠି ଖାଇବା ଅଛି ଖାଇବା ସବୁ ଆଭେଲେବୁଲ୍ ଭେଜ୍ ନନ୍ଭେଜ୍ ଏଭ୍ରିଥିଙ୍ଗ ଆମେ ଯାହା ବି ଆଭେଲେବୁଲ୍ କରିଥିଲୁ ତା ସହିତ ଆମେ ଯେତିକି ବି କାଠ କହିଥିଲୁ ସବୁ ପ୍ରକାର କାଠ ଏଠି ଅଛି ସବୁ ସମସ୍ତେ ଦେଇଛନ୍ତି କାଠ ବହୁତ ସାରା କାଠ ଦେଇଛନ୍ତି ସମସ୍ତେ लेट अदर्स कम अरे कौन होची अरे बोलो अरे ये अबीर अरे भागी जी बोले एटा ମୁଁ ଏଇଟା अबे बता चला लैपटॉप कर लो मुझे लैपटॉप ଟିକେ ଗୋଟେ କରିବ ମୁଁ ଯିବି ସେପଟକୁ खाली संपर्क पड़ा आज ବସ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ତମ ମୁହଁରେ ଦେଖିଲ ଲାଇଟ୍ ଆନ हां बस ଭଦ୍ରକ ଯିବ ମୁଁ ସେଇଥିରେ ସାଙ୍ଗମାନେ ଆଡି ହେଉଥିଲେ ଏତେ ବ୍ୟାକରଣ ମୁଁ ବୁଝି ପାରିବି ନାହିଁ ଭାଇ। ସେଇ ତ क्या हुआ ସାର୍ ମୁଁ ଯୋଉ ଗୋଟେ କୋଶ୍ଚିନ୍ ମାର୍କ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଛି ଆଜି ଲେଖା ହେଲା ଛାତିରେ କାଲି ଲେଖା ହବ କାନ୍ଥରେ ଆଜି ଲେଖା ହେଲା ଛାତିରେ କାଲି ଲେଖା ହବ କାନ୍ଥରେ ଡ୍ୟାସ୍ ଉଡ୍ସ ଡ୍ୟାସ୍ ଫିଲ୍ ଇନ୍ ଦ ବ୍ଲାଙ୍କ ସମସ୍ତେ ସମସ୍ତଙ୍କ ବ୍ଲାଙ୍କ ସାର୍ ତ ପୂରଣ କରିଦେବେ ତାର ମୁଁ ତ ପୂରଣ କରିଦେବି ବାକି ଦେଖିପାରୁଥିବେ ସକାଳ ସକାଳ ଆମେ ଉଠି ପଡ଼ିଲୁ ପାଗ ବହୁତ ଭଲ ହେଇଛି ଆକ୍ଚୁଆଲି 9ଟା କ୍ରସ୍ କରିଗଲାଣି କିନ୍ତୁ ଯେହେତୁ ମେଘୁଆ ପାଗ ଅଛି ଟିକେ ବହୁତ ସକାଳ ଭଳି ଲାଗୁଛି ଏଇ ଯେଉଁ ରାସ୍ତା ଆପଣ ଦେଖୁଥିବେ ଏଇଟା ହେଉଛି ଆକ୍ଚୁଆଲି ସେଇ ପିତାପଲ୍ଲୀ ରାସ୍ତା ଯେଉଁଟାକି ପିତାପଲ୍ଲୀ ଚନ୍ଦକା ଯାଇଥିଲା ଆପଣ ଆଉଟ୍ ସାଇଡ଼୍ ଟିକେ ଦେଖନ୍ତୁ ନାଇଟ୍ରେ ତ ଆପଣ ଦେଖିଥିଲେ ତଳ ଉପରକୁ ଫ୍ରି ଟିକେ ଉପରୁ ଦେଖନ୍ତୁ ଭିଉଟା ତଳ ଆଡ଼କୁ ଏଇ ଲନ୍ଟା ଅଛି ଗୋଟେ ମ୍ୟାରେଜ୍ ପାଇଁ ଅଛି ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆଜିକାଲି ଗୋଟେ ପ୍ରିପେୟାର କରୁଛନ୍ତି ଏମାନେ କାହାର ଗୋଟେ କୌଣସି ଗୋଟେ ଫେଷ୍ଟିଭ୍ ଅଛି ସାୟଦ ସେ ବହୁତ ଦୂରରେ ଯେଉଁଟା ଅଛି ସେଠି ଆମେ ଆକ୍ଚୁଆଲି କାଲି ବନଫାୟାର କରିଥିଲୁ ଏଠି ତ ପିଲାମାନେ ସବୁ ଶୋଇଛନ୍ତି 3ଟା ରୁମ୍ ଯେହେତୁ ନେଇଥିଲୁ ନିଜ ନିଜ ରୁମ୍ରେ ସମସ୍ତେ ଅଛନ୍ତି
ये देखो ये एक्चुअली एंट्रेंसटा एपटे आम आसलु काली यहाँ भी तार डाइनिंग एरियाटा बास एबे देखंतु एक्चुअली मो डाइनिंग एरिया भितर एक्चुअली पळे आसी देखंतु केते बहुत भलो नीट एंड क्लीन मध्य रखछंती एटा देखि पारथबे एटा आपण खाइबे एंट्रेंस पे देखु तो एटा एक्चुअली एंट्रेंसटा हम एंट्री करथिलु एटा भी एक्चुअली तांकर एटा ऑफिसटा करछंती एटा डाइनिंग पार्टटा बट ऑफिस से माने करछंती बहुत नीट एंड क्लीन आउ सब इम्पोर्टेंट है नेचर बहुत भल लगुच नेचर बहुत ग्रीनरी अच्छी बहुत सारा गछ आप घर ठू टे डिस्टेंस को जाकि निजक एंजॉय करेंगे निजक टाइम दे पारे बहुत खुशी लगे विथ फैमिली आप जातु एंजॉय करूँ वीकेंड या मंथ एंड आप जाकि एंजॉय करेंगे देखिपे गछ केते सुंदर भाव में सजाई बहुत बढ़िया बढ़िया गछ लगी देखिपे दुई पार्श्वर मोर देखिपे भाई मैंने सब लोन काम कर गोटे किसी फंक्शन अच्छे शायद केते सुंदर भाव में गछ लगाई गछ गुड़िक देखु वाह बहुत सुंदर तापुण सकाळ समय जेहेतु मेघुआ अच्छी पागटा आहुरी भल लगुच जस्ट आम तो उठी पड़ू आम पूर्व किसी पिला आमर उठिकी अलरेडी स्विमिंग पूल पाखे अच्छा पाख मुझे जाऊँगी जगह देखिए कल रात आम बनफायर ये करूँ चलते जावा सुंदर लगुच एक्चुअली जगहटा आपड़ आसिले जावाक मन करेनि ये जगह देखो एक्चुअली पार्किंगटा बहुत बड़ पार्किंग अच्छे एक्चुअली किसी असुविधा नहीं बहुत सेफ आम गाड़ी सब अच्छी ये बहुत भल भाव में हैप्पी मोमेंट्स ये एक्चुअली देखो स्विमिंग पूल एंट्रेंसटा देखा तो अलरेडी आम दुष्ट पिला माने सकाळ सकाळ आसी अलरेडी स्विमिंग पूल बस पानी रे गोड़ पूरी देखिए वाह विश्वजीत का देखो केते खुशी से नाचुची वाह खुशी लगिला पिला बहुत एंजॉय करछि देवदीपा चुपचाप से बस देखि पारथबे सुसंदे टी नाच होटी आसे तमन मन नाचिया अरे छाडनो कोन केते जीवनटा को कैमरा भीतर बसेइबो सुशील चुपचाप से अच्छी आसुड़ बड़ कथा देखो ये स्विमिंग पूल पाखे बहुत सुंदर सुंदर गछ लगी से पाखे पूरा नीट एंड क्लीन अच्छी बहुत भल लगुच पानी पूरा फ्रेश अच्छे देखो निआ फुटला बेले निआरे पानी फुटला बेले से पानी केमती फुटुची बहुत भल भाव अच्छी देखते गछ के सुंदर भाव लगाई पिला बहुत एंजॉय कर सकाल सकाल सब करवा कथा बहुत भल हैप्पी लाइफ फाइनाली आमर सार आसीगले सुब्रजित सार सहित प्रसन्न आसीगले से रूम में 2 जन थे समस्त पलि आसलु आम केमती कौन लगे टे कही महाल मांडा खंडगिरी रु बरमुंडा चलो सकाल सकाल झूलार झूलिबा टिके अलग प्रकार मजा देखि पारथबे हिमांशु सुब्रजित सार आमर देवदीपा आबिर सब मजा नौ झूलार झूलिकी सकाल सकाल ठीक बकवास कर दे केंदु कोन लागिला सर सर आगो सर कहिए क्या बोले कौन लागिला केमती कोन यार सुबह क्या रात को पूछना चाहिए था लड़की नहीं कुछ नहीं क्या करेंगे कोई दिए प्रसन्न सूखा सूखा क्या अच्छा लगेगा जियो कहीं प्रसन्न को दीपत को दी लाइन हां ठीक ठाक लागिला आउ टिके हेई था हिमांशु बस खत्म आओ इतना क्या भला भला इतना अच्छा था गंदा सुशील ये आउ किछ को भलो गुटे शब्द टी भल लगिला और टिके हेतिले भल लागंत बढ़िया ये राधा गोविंद को हरि नाम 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 जालो भलो हला एक्चुअली जगह देख परथबे
जोटाकि फंक्शन हेले जोटा विभिन्न प्रकार सफ्ट ड्रिंक देवाई ये जगह देखा कॉफी पीपारे टी आसिक बहुत मजा नहीं पारे कॉफी पीवा टाइम बर्तमान आम बाहरलु भिडियो केमती कौन लगे कमेंट से निश्चय जनइबे और सांग सहित सेयार करेंगे और चैनल नुआ सब्सक्राइब करेंगे। रही जय जगन्नाथ।